हेलो मित्रों, आपके लिए दूसरा एक खांसी की सिरप लाया। एवॉर्ड कंपनी की है। 100 ml की शीशी में पैक होके आता है। और ये जिसके छाती में अगर कफ जमा हो जाता है उसके लिए बहुत अच्छा काम करता है। आप इसको मतलब लेने से बहुत अच्छा रिजल्ट है। अगर आपको कोई बड़ी गंभीर बीमारी है तो डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही लेना है, नहीं तो आप ऐसे भी ले सकते हो। और इसको लेने का विधि आपको बताता हूँ। मतलब पहले गर्म पानी पी लेना है, उसके बाद जाके एक ढक्कन आपको पी लेना है और उसके बाद आप पानी का सेवन ना करें। और खांसी देखना जल्द से जल्द आपको ठीक हो जाएगा। और बलगम छाती से अगर फेफड़े में अगर जाम हो गया है तो वो बाहर हो जाएगा। धन्यवाद।